इससे पहले कि कोई और मुसीबत आ जाए। जल्दी चलो। मैं सोच ही नहीं सकता था कि तुमसे मिल पाऊंगा। विनोद जल्दी चलो, कोई और तुम्हारा इंतजार कर रहा है। चलो। सपना मेरी बहन, देख क्या रही हूँ सपना, यही है तुम्हारे भैया और मेरे सब कुछ। आज तक इन्हीं के प्यार के खातिर मैं इन जालिमों के हाथ का खिलौना बनी रही। हाँ सपना, यही तुम्हारे भाई हैं। जिस विनोद को तुम अपना भाई समझती रही, वो तुम्हारा भाई नहीं, एक बहुत बड़ा स्मगलर है। सोच क्या रही हो सपना, तुम्हारे भाई ने बहुत तकलीफें उठाई हैं। क्या आज भी वो अपनी बहन के प्यार से दूर ही रहेगा? भैया दीवारें बहुत मजबूत हैं और तुम्हारे बाजू बहुत कमजोर। यहां से बच निकलने का कोई रास्ता नहीं है। अब यहां से तुम्हें सिर्फ तुम्हारी मौत ही आजाद कर सकती है। अपने घर में तो कुत्ता भी शेर होता है। हिम्मत है तो एक बार मुझे इन सलाखों के बाहर आने दे, फिर देख जिंदगी किसका साथ देती है। तुम बहुत चालाक हो सूरज, मुझे बुजदिल कहो, गालियां दो, लेकिन मैं उनमें से नहीं जो तुम्हारे इस चालाकी की चाल में फंस जाऊं। हाँ, अगर ये महाशय होते तो जरूर बेवकूफ बन जाते, क्योंकि आज तक इनकी ही बेवकूफी की वजह से मुझ जैसा इंटरनेशनल स्मगलर पुलिस की आंख के नीचे भी अपना काम करता रहा है। जानते हो कैसे? तुम्हारा काम तमाम होने का वक्त आ ही गया है। अपने गुनाहों के जो रेशमी धागे तुम आज तक अपने गिर्द लपेटते रहे हो, वही अब तुम्हारे लिए लोहे की मजबूत जंजीरें बन चुके हैं। वो दिन दूर नहीं जब तुम्हारे अपने गुनाह तुम्हारा गला घोट देंगे। इस वक्त मेरी मौत नहीं, तुम्हारी मौत मेरी मुट्ठी में है। मैं अगर चाहता तो उसी दिन तुम्हें खत्म कर सकता था जिस दिन तुम्हें कैद किया था। सिर्फ इसलिए तुम्हें जिंदा रखा कि वक्त आने पर तुम्हें कानून के हवाले करके खुद निकल जाऊं, क्योंकि जनाब की सूरत हमसे मिलती है। कमीने, अगर मुझे पहले से तेरी असलियत का पता चल जाता तो मैं तेरा खून पी जाती। ये सपना तो अब सपना ही रह जाएगा सपना देवी। वैसे जितना संदिल आप लोग मुझे समझ रहे हैं उतना मैं नहीं हूं। अपनी मौत से गले मिलने से पहले मैं तुम प्रेमियों को तन्हाई में रहने का थोड़ा सा मौका जरूर दूंगा। जी भर कर एक दूसरे को देख लो, गले मिल लो, प्यार कर लो, क्योंकि सुबह की पहली किरण तुम सबके लिए मौत का पैगाम लेकर आएगी। टाइम बॉम्ब मैंने वहां रखवा दिया है। ठीक सुबह के 6 बजे यह इमारत एक धमाके के साथ उड़ जाएगी और मेरे जुर्म के निशान के साथ साथ तुम सबकी जिंदगी के निशान भी मिट्टी में मिल जाएंगे। अलविदा, खुदा हाफिज, गुड बाय। Yeah.